जी, जापान और चाइना, खासकर जापान में बहुत ही ज़्यादा अर्थक्वेक होते हैं। तो वहाँ पर जो हमारे यहाँ पर नींव को इतना ज़्यादा पक्का किया जाता है और बिल्कुल कठोर रूप से बनाया जाता है, ताकि हमारे यहाँ तो इसलिए कि घर गिरे ना, नींव मजबूत हो। लेकिन वहाँ पर ऐसा नहीं होता है। वहाँ पर उन लोगों ने न्यू तकनीक यूज की है। जो नीचे पिलर होते हैं उनको मूवमेंट उनमें बनी रहे, ताकि अर्थक्वेक हो तो जो पिलर हैं वो मूव करें और जो घर है वो अपने स्थान पर ही रुका रहे, कुछ इस तरीके से। तो आपको कैसी लगी ये टेक्निक, कमेंट में ज़रूर बताइए और ऐसी ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।